सो हेलो दोस्तों, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। तो ये मैं आज अपना चैनल पे एक और वीडियो लेके जा रहा हूँ। तो जिसमें आप देख रहे हैं, ये हमारे सामने एक गाड़ी खड़ी है जिसका नाम है डिस्कवर 100T। ये देखिए डिस्कवर 100T। इस गाड़ी में एक ऐसी कॉमन प्रॉब्लम आती है जिसकी वजह से गाड़ी जो है बार बार इसका जो चैन कवर है ये साउंड करती है। ये देखिए यहाँ से टकराती है ये चैन कवर, इसका जो मेन स्टैंड है। तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पे, ये देखिए ये जो इसका मेन स्टैंड है, ये जो इसकी पट्टी है ये ऐसे टकरा के ये ऐसे नीचे हो जाती है। ये नीचे हो जाने के कारण क्या होता है, जो स्टैंड जो है ये ऊपर टिकने के बजाय, ये देखिए एक जो जगह जो दिख रहा है यहाँ पे, ये यहाँ पे टिकने के बजाय क्या होती है, स्टैंड से चैन कवर से पहले टकराती है। जिसके कारण क्या होता है, जो चैन कवर जो है ये बार बार लूज़ हो जाती है और चैन कवर बार बार आवाज़ करने लगती है। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हमें जो इसका ये जो पोजीशन है, इस पोजीशन को पहले हम किस तरीके से इस पोजीशन को लाएंगे देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे एक हथौड़ी ले लिया है और इस हथौड़ी से जो इसका एक जो पोजीशन है, इसका पोजीशन जो है ये देखिए बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट वे पोजीशन में होना चाहिए। ये देखिए, तो ये देखिए इसको अगर हम इस पोजीशन पे रखेंगे तो ये जो स्टैंड है ये इस जगह से, ये चैन कवर से यहाँ से नहीं टकराएगी। ये नहीं टकराएगी तो ये चैन कवर जो है बार बार ढीली नहीं होगी। ये चैन कवर ढीली हो जाने के कारण ये जो गाड़ी है जो है खटर खटर आवाज़ करती है चैन कवर से बहुत ज़्यादा। ये इसका एक कॉमन प्रॉब्लम है। तो इसको हम ये बार बार जो नीचे हो जाती है, तो इसको क्या करेंगे, हम यहाँ से एक सपोर्टर देके यहाँ से एक वेल्डिंग करवा देंगे। तो मैं आपको यहाँ पे एक वेल्डिंग करवाने के बाद इसको आपको किस तरीके से वेल्डिंग करवाना है ये मैं आपको बताऊँगा, इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाऊँगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इस गाड़ी को वेल्डिंग में लेके आया हूँ वेल्डिंग करवाने के लिए। और इस गाड़ी का वेल्डिंग करवाने के लिए जो इसको हमें इसे लेटाना पड़ा, तो मैं इसे आपको पास से दिखा दूँ। तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से यहाँ से ये फट गया है, जिसके कारण ये क्या होता है, स्टैंड जब हम लोग ऊपर करते हैं तो ये जो पट्टी जो है ये नीचे हो जाती है। तो यहाँ पास एक लोहे का सपोर्ट देके इसको वेल्डिंग कराएंगे। और अब मैं इसको ले चलूँगा आपको इसे जस्ट वेल्डिंग के बाद। तो ये देखिए दोस्तों, हमने ये इस पट्टी को जो है वेल्डिंग करवा के हमने ला दिया है। और इसका मैं आपको नीचे से दिखा दूं तो ये देखिए ऐसा हमने एक पट्टी के ऐसा सपोर्ट दे दिया है, ताकि ये जो इसका स्टैंड जो है ये बार बार चैन कवर से ना टकराए। तो ये कॉमन प्रॉब्लम है जो डिस्कवर 100M और 100T में आती है। जिसके कारण क्या है, हम कितने भी अच्छे सर्विसिंग कर ले, लेकिन कुछ दिनों बाद क्या होता है, ये जो इसका स्टैंड जो है ये पट्टी के कारण जो है चैन कवर से टकराती है और गाड़ी बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो दोस्तों कभी भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आए तो इसका सॉल्यूशन यही है, स्टैंड की वजह से अगर ये चैन कवर का अगर प्रॉब्लम आता है तो इसका सॉल्यूशन ऐसे ही करते हैं। तो थैंक यू दोस्तों मेरे इस वीडियो को देखने के लिए, और हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।